हेलो मेरे प्यारे भाई और बहनों, आज हम बात करने वाले हैं तो ऐसे प्राणी के ऊपर जिनको चाटने का बहुत शौक है। जन्नत से सजाई मैंने तेरे लिए, छोड़ दी जुदाई। हाँ, यही तो देखना बाकी था। वहाँ पर चम्मच है, लेकिन नहीं, उनको तो उंगली चाटने की आदत है ना। ये प्राणी तो अलग ही मूड में है। आइसक्रीम का फ्लेवर अच्छा नहीं लगा, इसलिए एक्स्ट्रा फ्लेवर ऐड करके खा रहा है, सॉरी चाट रहा है। हाँ, पूरा अंदर तक घुसा लेना। ये जो सुअर जैसे शकल और भाईजात एक्सप्रेशन, लग रहा है कोई छिला हुआ आलू के ऊपर फेस बना दिया हो। इसी प्रकार की वीडियो देखकर हमारे लड़के बर्बाद हो जाते हैं। फालतू में सोफिया जी का अकाउंट बैन कर दिया इंस्टाग्राम ने। बड़ा हरामी हो बेटा।